सिवान जीआरपी पुलिस ने 12/492 डाउन मोर ध्वज एक्सप्रेस के स्लीपर कोच से लावारिस हालत में 34 बोतल शराब को बरामद किया है। हम आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं। सिवान रेलवे जंक्शन पर डाउन मोर ध्वज एक्सप्रेस से लावारिस हालत में जीआरपी पुलिस ने 34 बोतल विदेशी शराब को बरामद किया है। बड़ी खबर सिवान से, जहां जीआरपी पुलिस ने 12/492 डाउन मोर ध्वज एक्सप्रेस के स्लीपर कोच से लावारिस हालत में 34 बोतल शराब को बरामद किया है। बड़ी खबर सिवान से, जहां रेलवे पुलिस ने डाउन मोर ध्वज एक्सप्रेस से लावारिस हालत में 34 बोतल विदेशी शराब को बरामद किया है।